पहले आप इस गाड़ी की आवाज़ सुनिए। रेस कर हल्का हल्का। बोल अब हम आपको बताते हैं कि ये गाड़ी में ऐसी आवाज़ क्यों आ रही है। बोल्ट है क्या? अब इसके मैग्नेट की तरफ ध्यान से देखिए कैसे अंदर आ रहा है। अब रेस कर। जब हम इस गाड़ी को पेचकस से मैग्नेट को प्रेस करते हैं तो आवाज़ कम हो जाती है, मगर हटाने पर बढ़ जाती है। इसी फाइल को दूर करना मिस्त्री भाई है। इस वीडियो को पूरा देखिए। रेस कर। अब तक बंद कर, बंद कर, पूरा बंद कर। इस आवाज़ को बंद करने के लिए हमें अपने गाड़ी का क्रैंक खोल लेना है। और ये देखिए हमारी गाड़ी का क्रैंक। इस क्रैंक में 2 बेरिंग होते हैं, एक लेफ़्ट में और एक राइट में। हमें इस बेरिंग को निकाल कर इस बेरिंग के नीचे एक सिम्स डालना है और उसी साइज़ की एक सिम्स इस बेरिंग को निकाल कर इसके नीचे डालना है और फिर दोनों बेरिंग को प्रेस कर लेना है और इसे हम लगा देंगे तो ये ऐसा धड़धड़ाना और कड़कड़ाना जो इंजन में बन रहा था साउंड क्रैंक का, वो बंद हो जाएगा। ये ओल्ड मॉडल में प्रॉब्लम रहती है। थैंक यू।